है कि एरोप्लेन का कलर हमेशा व्हाइट क्यों होता है, ग्रीन, ब्लू या फिर रेड क्यों नहीं होता है? तो चलिए इसके पीछे के 3 रीजन हम लोग जानते हैं। रीजन नंबर 1, व्हाइट कलर सबसे कम हीट एब्जॉर्ब करता है, इसीलिए हमेशा साउथ ईस्टर्न के लोग भी हमेशा व्हाइट कलर के कपड़े पहनते हैं। रीजन नंबर 2, व्हाइट कलर एक ऐसा कलर है जिसपे कोई भी डिफेक्ट काफी आसानी से हम लोग डिटेक्ट कर सकते हैं और उसको फिक्स आउट कर सकते हैं। रीजन नंबर 3, किसी भी एरोप्लेन को कलर करने में एटलीस्ट भी 2 करोड़ रुपए लगते हैं। सो व्हाइट कलर एक ऐसा कलर है जो बहुत कम फेड होता है और लॉन्ग लास्टिंग चलता है, इसीलिए व्हाइट कलर से ही हर एरोप्लेन को पेंट किया जाता है, जिससे कि इसकी ड्यूरेबिलिटी बढ़ जाती है। तो कैसा लगा आप लोग को जान के? इसी के साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एंड फॉलो फॉर मोर।